वीडियोस अच्छी लगी तो सब्सक्राइब कीजिए, लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएं। मेक श्योर टू लाइक एंड शेयर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम चिकन पिज़्ज़ा बना रहे हैं और उसके लिए पहले हमें एक खमीर एक्टिव करना पड़ेगा डो बनाने के लिए। और ये हमने नीम गर्म पानी लिया, ये हमने इतना पानी लिया और इसमें हम डालेंगे 1 टेबल स्पून ईस्ट हम डालेंगे, 1 टेबल स्पून हमने इसमें शुगर डाली और इसको मिक्स करके हम पूरे 10 मिनट के लिए इसको रख देंगे। और इसके बाद हमने इसको 10 मिनट के लिए ढाँप के रख देना। ये देखिए हमने इस 10 मिनट के लिए रखा था और ये देखें, जब ये देखेंगे इस तरह फूल जाएगा और नीचे ये देखें इतनी झाग सी ये बन जाएगी। ये उस वक्त आपका खमीर जो है ना, समझे, हो गया है। पिज़्ज़े की ये डो तैयार करने लगे हैं। ये 1 कप मैंने मैदा लिया और 1 कप मैदा और लेना है। ये 2 कप हमने मैदा लिया। ये हमने 1 टीस्पून हमने इसमें नमक का डाला। इसमें अब हम ये खमीर डाल देंगे। आपने ये आटा तकरीबन 10 मिनट गूंदना है। अब इसमें 2 टेबल स्पून आपने ऑयल का डालना है। ये हमने इसको बना के रख दिया। अब आप इसने 2 घंटे के लिए, जब तक ये सही तरह डो फूल नहीं जाती, आपने इसको ढाँप के उतनी जगह पे रखना है जहाँ पे ये खमीर फूल जाए। ये देखिए हमने डो 2 घंटे बाद निकाली और ये बिल्कुल हो चुकी। ये थोड़ा सा ऑयल लेंगे और इसको हम अब हम इसको 2 मिनट रखें तो अब हम, और इसमें हमने चिकन डाला। अब इसमें मैं 1/2 टीस्पून आपने नमक का डाला। अब इसमें कुटी हुई सुरख मिर्च डालें, 1/2 टीस्पून आपने कुटी हुई सुरख मिर्च डालनी, 1/2 टीस्पून आपने इसमें लहसुन पाउडर डालना है, 1/2 टीस्पून हमने जिंजर का डालना, 1/2 टीस्पून हमने सूखा धनिया डालना, थोड़ी सी हमने इसी हुई सुरख मिर्च डालनी। ये इसमें ऑनियन डालें और ये 3 किस्म की मैंने कैप्सिकम ली है, ग्रीन, येलो और रेड, और 2 अदद मैंने हरी मिर्च ली है। अब आप इसमें एंड पे आपने थोड़ी सी काली मिर्च गरम मसाला डालना। आपने स्पाइसी अपने हिसाब से रखना है कि आप कितनी स्पाइसी खाते हैं। ये बिल्कुल रेडी और चूल्हा हमने बंद किया। ये अब हम इस डो को हाफ कर लेंगे।
इसका सांचा लिया। ये इसमें हमने नीचे सारा ये ऑयल लगाया और इसको हम पिज़्ज़ा जो हमने बनाई है वो इसको रख देंगे। ये हम सॉस ले रहे हैं जिसको पिज़्ज़ा सॉस। ये अब हमने इसमें पिज़्ज़ा सॉस लगा दिया। अब हम इसमें लगाएंगे ये जो हमने इसका मसाला बनाया, अब हम वो लगाएंगे। ये पिज़्ज़ा जो हमने हमने पूरी टॉपिंग इसकी कर ली। अब हम इसमें चीज़ डालेंगे। अब आपने ऑलिव्स डालने हैं। इसमें क्योंकि रेड चिली थोड़ी पसंद करते हैं इसलिए थोड़ी सी ऊपर रेड चिली डाली। पिज़्ज़ा बिल्कुल टॉपिंग और सारा कुछ कर लिया इसका। अब इसको हम बेक करेंगे। अभी हमने ये इसको अब ये बेक करने के लिए हमने इसको बंद कर दिया। ये हमने स्क्वायर पिज़्ज़ा की देखिए हमने 15 मिनट के बाद ओवन खोला है तो चीज़ किस तरह मेल्ट हो रही है और उसकी जो हमने डो बनाई हुई है पिज़्ज़े की वो कैसे फूल रही है, तो उभरी हुई है ऊपर और पिज़्ज़ा बिल्कुल रेडी हो रहा है। ये हमने पिज़्ज़ा बिल्कुल रेडी, ये देखिए ये पिज़्ज़ा बिल्कुल रेडी है और देखिए कितना क्रिस्पी सा है। जो हमने बनाया था ये हमने निकाला 30 मिनट के बाद। ये देखिए इसकी डो कैसे फूली हुई है और कैसे रेडी है। देखिए ये आप इसको घर में ट्राई करें और इंशाल्लाह फिर एक नई रेसिपी के साथ हाजिर होंगे। ये देखें ये कितना क्रिस्पी है, देखें इस पे कैसे इसकी चीज़ के साथ है इसको आप घर में ट्राई करें और इंशाल्लाह फिर एक नई डिश के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।